हेलो दोस्तों, आज हम लोग आ चुके हैं VFS ग्लोबल वीज़ा ऑफिस, जो कि ये वीज़ा के लिए काम करती है। मतलब किसी अदर कंट्री से आप वीज़ा मंगाइए, वर्क परमिट वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा, कुछ भी आप मंगाते हैं आपका यहाँ से सारा काम होगा। ये राजीव चौक मेट्रो स्टेशन के पास पड़ता है दिल्ली में। ये मतलब अदर कंट्री से आप वीज़ा मंगाते हो, इनका सारा काम होता है। ये मेडिकल वगैरह सब कुछ अपना प्रोसेस कराते हैं। काफ़ी अच्छी ऑफिस है VFS ग्लोबल, मैंने काफ़ी सुना था, तो मैं वहाँ विजिट भी किया हूँ। तो सर्विस काफ़ी अच्छी है। आप किसी भी कंट्री के लिए यहाँ से वीज़ा अप्लाई करवा सकते हैं। बाकी काम वगैरह सही है। और जिस भी कंट्री आप जाना चाहते हैं, यहाँ 44 कंट्री का वीज़ा मिलता है। 44 कंट्री में आप कहीं भी जा सकते हैं। और आपको पास से दिखा रहे हैं, हर एक कंट्री का काउंटर है। ये टर्की का है और मतलब सारे कंट्री का अलग अलग काउंटर बना हुआ है। आप किसी भी काउंटर पे जाके जिस कंट्री आपको जाना है, उस कंट्री का वीज़ा आप लगवा रहे हैं, उस कंट्री के लिए आप जा सकते हैं।